पवन सिंह का सॉन्ग राजा जी का दिलवा रिलीज हो चुका है और आपको बता दें DSR म्यूजिक पर जैसे ही इस गाने ने एंट्री मारी इस गाने ने कई रिकॉर्ड एक साथ तोड़े। जी हाँ, आपको बता दें कि 3 घंटे 15 मिनट में ही इस गाने ने 1 मिलियन का रिकॉर्ड हासिल किया। तो वहीं दूसरी तरफ पवन सिंह की जो गायकी है जरा बहुत ही खूबसूरत, इसके बारे में हम जितनी बात करें उतनी कम है, क्योंकि पवन सिंह की गायकी की अगर आप बात करते हैं तो सूरज को दिए दिखाने जैसा होगा। वैसे जिस तरह से अपने पुराने अंदाज में पवन सिंह लौट आए हैं और पुराने तरीके की गायकी के साथ आए हैं, ये बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि जिस तरह के फ्लेवर लेकर आ रहे पवन सिंह अपने हर गानों में, उन्हें देखने के बाद ये लग रहा है कि भोजपुरी में पवन सिंह ही एकमात्र ऐसे सिंगर हैं जो भाई अपनी आवाज के दम पे, अपनी काबिलियत के दम पे नो ऑटो ट्यून का यूज करके दर्शकों का दिल जीते हुए हैं। जी हाँ, पवन सिंह की गायकी यहाँ आपको अपनी तरफ खींचेगी, तो वहीं दूसरी तरफ शिवानी सिंह की गायकी भी आपको मजबूर कर देगी कि आप उस पे वाह वाह जरूर करें। जी हाँ, शिवानी सिंह ने भी पवन सिंह के ताल में ताल बहुत ही बखूबी मिलाया। वैसे पवन सिंह भोजपुरी के एक ऐसे सिंगर हैं जिस भी फीमेल सिंगर के साथ वो गाते हैं वो कॉम्प्लीमेंट ही देते हैं और उनकी आवाज़ एक कॉम्प्लीमेंट की तरह ही आपको सुनाई देगी। वैसे अगर आपने ये गाना नहीं सुना है तो सुनिए, क्योंकि उम्दा गानों में से है। जिस तरह से हमने आपको धनी हो के लिए कहा था कि ये गाना सुनिए बहुत खूबसूरत है, हरी हरी ओढ़नी के लिए कहा था कि ये गाना बहुत खूबसूरत है, उसी तरह से ये गाना भी पवन सिंह का माइलस्टोन होने वाला है। वाकई बहुत खूबसूरत है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।